हाय फ्रेंड्स। आज नर्सरी लेक्चर में जो हमारा टॉपिक है वो कंटिन्यूटी है इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट चाइल्डहुड इलनेस की जो प्रोग्राम था उसकी। और इसमें हमने जो पहला पार्ट किया था कि इसको आई मीन से आई को हमने इंट्रोड्यूस करवाया और उसकी जो जनरल रीजन साइन है उसके बारे में हमने बताया। उसके बाद जो इस प्रोग्राम के तहत जो सिम्टम्स हैं उसको असेस करना है, उसकी जो क्लासिफिकेशन है और फिर ट्रीटमेंट है उसके बारे में जो है ना INCI ने शेड्यूल तैयार किया है। तो सबसे पहले जो उनके जो सिम्टम्स हैं उसमें है आपका कफ और डिफ़िकल्टी इन द ब्रीथिंग, उसके बाद फिर जो डायरिया है, फिर उसके बाद फीवर है और फिर और बहुत सारे हैं। लेकिन हम इसमें आ जाते हैं सबसे पहले कफ एंड डिफ़िकल्टी इन द ब्रीथिंग। आपने क्वेश्चन करना होता है पेशेंट के अटेंडेंस से। जो बच्चा आया हुआ होता है 2 महीने से लेकर 5 साल के दरमियान तक का जो बच्चा आप के क्लिनिक में या किसी भी हेल्थ फैसिलिटेटर के पास आता है ट्रीटमेंट के लिए, तो आपने क्वेश्चन करना होता है कि आपके बच्चे को खांसी या सांस लेने में तकलीफ़ है या नहीं। अगर उसका जवाब ये आता है कि नहीं, मेरे बच्चे को ना खांसी है और ना ही सांस में तकलीफ़ है, तो फिर आपको इस असेसमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। आप फिर फर्दर जो और सिम्टम्स हैं जिसमें जो है आपका फीवर है, जिसमें आपकी डायरिया है, उस पर चले जाएंगे। लेकिन अगर उसका जवाब ये हो कि हाँ इसको सांस में या ब्रीथ के अंदर सांस लेने में या उसको जो है तकलीफ़ है और इसके अलावा उसको खांसी है, तो आपने फिर ये असेसमेंट करनी है। उसके बाद आपका दूसरा नंबर क्वेश्चन बन जाता है कि कितने दिनों से इसको जो है ना खांसी है या सांस में तकलीफ़ है, वो आपने मेंशन करना है। उसके बाद फिर आपने देखना है और सुनना है 4 साइंस के को असिस्ट करना होता है। इसमें सबसे पहले है काउंट करना होता है ब्रीथ को 1 मिनट के अंदर। काउंट द ब्रीथ इन 1 मिनट। 1 मिनट के अंदर आपने ब्रीथ को काउंट करना होता है। उसके बाद जो है ना चेस्ट इन ड्राइविंग को देखना होता है। चेस्ट इन ड्राइविंग पसलियों के चलने को कहते हैं। ये जो मेडिकल से रिलेटेड लोग होते हैं उसको पता होता है चेस्ट इन ड्राइविंग क्या है। तो चेस्ट इन ड्राइविंग को आपने चेक करना होता है। उसके बाद जो है ना देखना होता है और सुनना होता है स्ट्राइडर को। ये जो आवाज़ें होती हैं बच्चे की, मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें होती हैं, तेज़दार आवाज़ भी कहते हैं उसको, वो आपने सुनना है। और उसके बाद लुक एंड लिसन फॉर द वीजिंग साउंड होते हैं। जब सांस अंदर बाहर आ रही होती है तो उसमें एक साउंड क्रिएट होता है जिसको वीज कहता है, इसको भी आपने चेक करना है। इन 4 चीज़ों को चेक करने के लिए आपको ये लाजमी है कि वो बच्चा काम हो, हरकत न करे और वो खामोश हो, रोए भी ना, ताकि आपको काउंटिंग में और इन सब स्ट्राइडर के अंदर, वीजिंग के अंदर सुनने में और देखने में आपको तकलीफ़ ना हो। उसके बाद ये है कि अगर बच्चा 2 महीने से लेकर 12 महीने तक का हो, मतलब 1 साल 2 महीने से लेकर 1 साल तक का बच्चा हो, तो उसकी जो ब्रीथ काउंट होगी अगर 50 है या 50 से ज़्यादा है तो ये फास्ट ब्रीथिंग कहलाएगी। अगर ये 49 है, 48 है, 47 है तो ये फास्ट ब्रीथिंग में आप नहीं काउंट करेंगे। अगर ये 50 है या 50 से ऑनवर्ड है तो ये आपकी फास्ट ब्रीथिंग कहलाएगी 2 महीने से लेकर 1 साल तक के बच्चे का। अगर बच्चा 1 साल से ज़्यादा है और उसकी उम्र 5 साल के दरमियान है या 5 साल तक के है तो उसकी काउंट अगर 40 या 40 से ज़्यादा होगी तो ये फास्ट ब्रीथिंग कहलाएगी। मतलब इसको आप लिख सकते हैं कि इसकी ब्रीथिंग फास्ट है। फास्ट ब्रीथिंग के जो सिम्टम है इसमें आप इसको डाल सकते हैं। लेकिन अगर उसकी ब्रीथिंग 39, 48, 47 है, 39, 38 या 37 है तो आप इसको जो है ना उसमें काउंट नहीं करेंगे। ये फास्ट ब्रीथिंग के ज़िम्मे में नहीं आएगा, उसके दायरे में नहीं आएगा। लेकिन अगर 40 या 40 से ज़्यादा है तो वो फास्ट ब्रीथिंग कहलाएगी 1 साल से लेकर 5 साल के जो बच्चा है इसके दरमियान। उसके बाद इन्होंने जो साइन को क्लासिफाई किया हुआ है ताकि आपको जो है ना इसमें पता लगे कि सीवियर डिजीज़ है या नमूनिया है या नमूनिया नहीं है, कफ कोल्ड है। सबसे पहले इन्होंने जो क्लासिफिकेशन की हुई है वेरी सीवियर डिजीज़ की। वेरी सीवियर डिजीज़ के अंदर ये है कि कोई भी एनी जनरल डेंजर साइन जिसको मैंने पहले पार्ट में जिक्र किया है वो मौजूद हो या स्ट्राइडर हो काम चाइल्ड की, मतलब एक बच्चा खामोश है और उसकी में तेज़दार आवाज़ें हों, स्ट्राइडर हो, तो ये आपकी वेरी सीवियर डिजीज़ के अंदर आ गया। वेरी सीवियर डिजीज़ को आपने ट्रीट करना है, अप्रोप्रिएट एंटीबायोटिक उसी टाइम देना है। अगर वीज है तो उसको अगर आप ट्रीट कर सकते हैं तो ट्रीट करें। इसके अलावा जो है ना
शुगर लेवल को आपने ट्रीट करना होता है और रेफ़र करना होता है पेशेंट को जल्द से जल्द नियरेस्ट हॉस्पिटल के अंदर। लेकिन अगर बच्चे की ये सिम्टम ना हो और फास्ट ब्रीथिंग हो या चेस्ट इन ड्राइविंग हो, फास्ट ब्रीथिंग हो या चेस्ट इन ड्राइविंग हो, दोनों में से कोई भी एक हो तो वो निमोनिया कहलाएगा। फास्ट ब्रीथिंग का मैंने जिक्र किया आपको, जैसे 50 और 40 का मैंने बताया, उनमें से कोई बच्चा अगर हो ब्रीथिंग तो वो फास्ट कहलाएगी। फास्ट ब्रीथिंग हो या चेस्ट इन ड्राइविंग हो तो वो निमोनिया कहलाएगी। निमोनिया के ट्रीटमेंट ये है कि आपने अप्रोप्रिएट एंटीबायोटिक अकॉर्डिंग टू द वेट पेशेंट को ओरल देना होता है 5 दिन के लिए। इसके अलावा आपने वीजिंग को जो है ना ओरल ब्रोंकोडायलेटर के ज़रिए जो है ना आपने 5 दिन के लिए ट्रीट करना होता है। और इसके अलावा जो है ना अगर उसकी खांसी 3 हफ्तों से ज़्यादा है तो बच्चे को रेफ़र करना होता है फॉर द फर्दर असेसमेंट ऑफ द टीबी के असेसमेंट के लिए और अस्थमा के असेसमेंट के लिए। एडवाइस करना है मदर को कि कब आपने जल्द से जल्द वापस आना है। अगर बच्चे को तकलीफ़ ज़्यादा हो, उसकी चेस्ट में अगर उसको स्टाइडर शुरू हो जाए या एनी जो जनरल डेंजर साइन है उसमें कोई बात आए तो आपने जल्द से जल्द जो है ना वापस रिटर्न हमारे पास आना है और फॉलो अप करना है 3 दिन के अंदर। 3 दिन बाद आपने दोबारा आना है ताकि हम चेक करें कि हमने जो मेडिसिन दी है उससे बच्चा रिकवर हो रहा है या नहीं रिकवर हो रहा। उसके बाद जो नो निमोनिया कफ और कोल्ड है उसको उन्होंने इस तरीके से डिफरेंट किया हुआ है कि नो साइन ऑफ निमोनिया कि मतलब फास्ट ब्रीथिंग भी नहीं हो और चेस्ट इन ड्राइविंग भी नहीं हो या कोई सीवियर डिजीज़ जो ऊपर है उसकी कोई भी साइन सिम्टम ना हो तो उसे आप नो निमोनिया कफ और कोल्ड के अंदर आप उसका कैटेगराइज कर देंगे। उसके ट्रीटमेंट के लिए है कि आपने अगर वीजिंग है तो वीजिंग को 5 दिन के लिए ब्रोंकोडायलेटर देना होता है। अगर कफ 3 दिन से ज़्यादा है तो इसी तरीके से आपने उस बच्चे को रेफ़र करना होता है फॉर फर्दर असिस्टमेंट ताकि उसकी जो टीबी और जो अस्थमा है उसके असेसमेंट हो सके। सूथ थ्रोट विद द रिलीफ द कफ विद द सेफ रेमेडी घर के अंदर जो रेमेडीज़ होती हैं, चाय वगैरह पिलाना या उसको जो है ना भाप के ज़रिए जो है ना उस बच्चे की जो है ना खांसी को और जो सोर थ्रोट है जो उसको आप दूर कर सकते हैं। आपने वालदा को दोबारा एडवाइस करना है कि कब उसने रिटर्न होना है। अगर उसमें चेस्ट इन ड्राइविंग हो या उसकी फास्ट ब्रीथिंग हो या सीवियर डिजीज़ की कोई भी साइन सिम्टम उसको आए या कोई और उसको जो है ना उसकी बीमारी में शिद्दत आए तो आपने जल्द से जल्द वापस हमारे पास आना है। फॉलो अप के लिए आपने कहना है 3 दिन के बाद आपने फॉलो करना है। अगर बच्चा ट्रीट नहीं हो रहा होता, सही नहीं हो रहा होता तो आपने दोबारा फॉलो करना है। तो ये थी आज की जो लेक्चर था, ये सिर्फ़ और सिर्फ एक सिम्टम जो हमने आपको बताया कफ एंड डिफ़िकल्टी इन द ब्रीथिंग, उसकी असेसमेंट, क्लासिफिकेशन और ट्रीटमेंट के बारे में था। उम्मीद है कि इस लेक्चर से आपको मुफीद मालूमात अबाउट द साइन एंड सिम्टम ऑफ द कफ एंड डिफ़िकल्टी ऑफ द ब्रीथिंग के ऊपर मिल गई होंगी। और इसके बाद जितनी भी सिम्टम्स हैं, चाहे वो डायरिया हो, चाहे फीवर हो या और उसके बारे में हम अलग से प्रोग्राम करेंगे। इस प्रोग्राम को आप कंटिन्यू देखते रहें ताकि आपको जो है ना इस मज़ीद मालूमात INCI प्रोग्राम के ऊपर और जो है इसके साइन सिम्टम के ऊपर मिलते रहें। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू।